अल्लाह रहमान रहीम स्टार्ट विद द नेम ऑफ अल्लाह हु इज़ मोस्ट बेनिफिशिएंट एंड मर्सीफुल। रब्बी इशरहली सदरी वयस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ सना चौधरी। टुडे इज़ 1 मई 2020 एंड फ्राइडे। सो स्टूडेंट्स, आई होप यू आर एंजॉइंग द ब्लेसिंग्स ऑफ रमज़ान मुबारक एंड स्टडिंग एज वेल। सो we are studying chapter number 2 of chemistry, that is structure of an atom. In our previous lecture we studied about atom, structure of atom, atomic number, mass number, how to find number of neutrons, why do atom combines, valency and ions, isotopes and their uses. And in today's lecture we will study molecules and chemical formulae, law of constant composition and radioisotopes. So students, what is a molecule? A molecule is the smallest particle of an element or a compound that can exist independently. If you remember about atom, we studied that it is the smallest particle which cannot exist independently. So after atom, it comes molecule that can exist independently. It means when two atoms combine, they make a molecule and it can exist independently. जब दो atom मिल जाते हैं तो वो एक molecule बनाते हैं जो कि independently exist कर सकता है. Therefore, there are two types of molecules, monatomic atomic molecule and polyatomic molecule. Monatomic molecule is the molecule that is consist of only one atom, like helium, neon, इनका एक ही atom हो. तो ऐसा molecule जो कि एक ही atom पर exist कर रहा हो वो होता है monatomic molecule. उसमें atom आपस में combine नहीं होते बल्कि singly as a single atom exist कर रहे होते हैं. Next is polyatomic molecule. Polyatomic molecule is a type of molecule that is consist of two or more than two atoms. या तो इसमें दो molecule होंगे या दो से ज़्यादा होंगे, सारे के सारे polyatomic की category में fall करेंगे. For example, hydrogen gas. आप देख सकते हैं H2 लिखा है. H2 का मतलब है कि दो hydrogen के molecules हैं, sorry atoms हैं. इसी तरह से water में दो hydrogen की और एक oxygen का atom है. और इसी तरह से glucose में 6 carbon atom, 12 hydrogen atom and 6 ऑक्सीजन एटम्स प्रेजेंट हैं. अब डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स हम देख लेते हैं थ्रू एग्जांपल्स. ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है तो वो O2 की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, यानी दो ऑक्सीजन एटम होंगे उसमें इस तरह से. इसी तरह नाइट्रोजन में दो नाइट्रोजन एटम कंबाइन होंगे इस तरह से. क्लोरीन में दो क्लोरीन एटम्स. H2O में दो हाइड्रोजन के और एक ऑक्सीजन का. कार्बन डाइऑक्साइड में एक कार्बन और दो ऑक्सीजन के एटम. CH4 दैट इज ऑल्सो कॉल्ड मीथेन, इसमें एक कार्बन का और चार H4 लिखा है ना, चार एटम्स होंगे हाइड्रोजन के. योर एक्टिविटी 6.3 इज राइट द नंबर एंड टाइप्स ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन ईच ऑफ द फॉलोइंग. नंबर वन इज कार्बन टेट्राक्लोराइड. टेट्रा मीन्स फोर. इस एक्टिविटी को कैसे सॉल्व करना है जरा ध्यान से देखिएगा. कार्बन टेट्राक्लोराइड का फॉर्मूला है CCl4. आपको फार्मूला गिवन होगा, आपने बताना है नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं और टाइप ऑफ एटम क्या है. नंबर ऑफ एटम्स आप किस तरह से कैलकुलेट करेंगे. कार्बन का एटम वन है और Cl क्लोरीन का सिंबल है, तो क्लोरीन के साथ क्या लिखा है, फोर. तो 1 + 4 = 5. इसमें टोटल पांच एटम प्रेजेंट है, वन कार्बन का और फोर क्लोरीन के. एंड टाइप ऑफ एटम्स इज डेफिनेटली पॉलीटॉमिक बिकॉज इट इज नॉट कंसिस्ट ऑफ ओनली वन एटम, इट हैज मोर देन वन एटम. नेक्स्ट इज कैल्शियम कार्बोनेट. कैल्शियम इज कैल्शियम सिंबल इज Ca. This C represents carbon and O means oxygen. So number of atom is calcium has one atom, carbon has also one atom and oxygen has three atom. So 1 + 1 + 3 = 5. It is also polyatomic. Next is sodium hydroxide. Na represents sodium, O represents oxygen and H represents hydrogen. All have one atom. So its total number of atoms is 3 and it is also polyatomic. And last one is ammonia. And represents nitrogen and there are 3 atoms of hydrogen. So 1 + 3 = 4 and this is also polyatomic. I hope you understood it very well. आपने simple count करने हैं number of atom और उसकी type बतानी है. Next is chemical formula. Chemical formula basically क्या है, किसी भी formula को हम symbols और valences के form में show करें तो वो chemical formula होता है. Valency क्या बताई थी मैंने आपको previous lecture में, number of atoms donated, gained और shared by any atom. कितने electron को ये atom donate करेगा, gain करेगा या share करेगा वो उसकी valency होगी. किसी भी atom को उसके symbol और valency से represent किया जाए तो वो उसका chemical formula बन जाता है. केमिकल फार्मूला ये शो करता है कि किस किस्म के एलिमेंट्स उस मॉलिक्यूल में मौजूद हैं और कितने नंबर ऑफ एटम है. फॉर एग्जांपल H2 से आपको पता चल रहा है कि हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन 2 का मतलब है कि दो एटम है हाइड्रोजन के. आपने इसमें सिंबल भी लिख लिया, ठीक है, और उसके नंबर ऑफ एटम भी आपको पता चल गया कि 2 नंबर ऑफ एटम है.
इसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड में आपको पता चल रहा है कि एक कार्बन है और दो ऑक्सीजन के एटम है, तो इस तरह से आप इसको स्टडी करते हैं। नेक्स्ट इज राइटिंग अ केमिकल फार्मूला। केमिकल फार्मूला राइट करने के का क्या तरीका होता है? इसका तरीका ये होता है कि आप सबसे पहले सिंबल लिखते हैं किसी भी एलिमेंट का, उसमें आप लिखते हैं सिंबल। सिंबल के साथ आप सबस्क्रिप्ट में कुछ नंबर्स लिखते हैं। वो सबस्क्रिप्ट का मतलब होता है नीचे लिखना, और सुपरस्क्रिप्ट अगर होगा तो वो ऊपर लिखे जाएंगे। अभी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे। सबस्क्रिप्ट बता रहा होता है नंबर ऑफ एटम्स कितने प्रेजेंट है उस मॉलिक्यूल या उस कंपाउंड में, और अगर कोई सबस्क्रिप्ट नहीं होगा इसका मतलब है कि वन ही है उसमें नंबर ऑफ एटम। ठीक है, लेट अस अंडरस्टैंड दिस। अब आप इसमें देखें, ऑक्सीजन एटम का मॉलिक्यूल अगर हमने बनाना है तो आपको नजर आ रहा है कि ये देखिए ऑक्सीजन का सिंबल ओ है। ठीक है, ओ से तो हमने रिप्रेजेंट कर दिया, और सबस्क्रिप्ट में हमने टू लिखा, इससे आपको क्या पता चल रहा है नंबर ऑफ एटम्स आर टू। सिमिलरली N represents nitrogen, nitrogen का सिंबल है N, और 2 से हमें पता चल रहा है कि 2 number of atoms present है। इसी तरह से Cl is the symbol of chlorine and 2 represents that there are 2 atoms of chlorine. Similarly, H2O represents that in this compound 2 atoms of hydrogen and 1 atom of oxygen is present. O 1 लिखने की जरूरत नहीं है, पहले मैं आपको कह चुकी हूँ कि अगर कुछ भी नहीं लिखा होगा तो इट मीन्स के 1 atom है, 2 लिखा है तो 2 atoms है, 3 लिखा होगा तो 3 होंगे, and so on. इसी तरह से इन कार्बन डाइऑक्साइड वी कैन सी दैट देयर इज ओनली वन एटम ऑफ कार्बन एंड टू एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, एंड सिमिलरली हियर वी कैन सी देयर इज ओनली वन एटम ऑफ कार्बन एंड फोर एटम्स ऑफ 1, 2, 3, 4 एटम्स ऑफ हाइड्रोजन। सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस वेरी वेल। नेक्स्ट टॉपिक इज मेकिंग फार्मूला ऑफ आयोनिक कंपाउंड्स। एज यू नो आयोनिक कंपाउंड्स इज फॉर्म्ड बाय ऑपोजिट आयंस। जो कोई भी पॉजिटिव और नेगेटिव साइन आयन आपस में मिल जाए तो वो बनाता है आयोनिक कंपाउंड। प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा भी था कि सोडियम क्लोराइड कैसे बनता है। अब ये केमिकल फार्मूला बनाने का एक खास मेथड है जिसको हम कहते हैं क्रिस क्रॉस मेथड। क्या कहते हैं हम इसको? क्रिस क्रॉस मेथड। इस मेथड के लिखने के लिए कुछ स्टेप्स हैं। नंबर वन इज हम किसी भी एलिमेंट किसी भी कंपाउंड का स्टडी करने लगते हैं, उसके पहले हम कैटाइन और एनाइन को लिख लेते हैं। कैटाइन और एनाइन को लिख लिया, उसके बाद हम उसका वैलेंसी नंबर लिखते हैं। वैलेंसी नंबर का मतलब कितने इलेक्ट्रॉन उसने गेन किए या डोनेट किए, वो हम उसकी टॉप राइट पर लिखते हैं। इसके बाद इंटरचेंज द वैलेंसी नंबर, हम जो दो किसी भी दो एलिमेंट्स को स्टडी करते हैं हम उनके वैलेंसी को आपस में एक्सचेंज कर देते हैं, इसलिए हम इसको क्रिस क्रॉस मेथड करते हैं। कैसे करते हैं, लेट अस सी। फॉर नंबर वन इज राइट द फार्मूला फॉर अ कंपाउंड ऑफ सिल्वर एंड सल्फर आयंस, यानी सिल्वर सल्फाइड का फार्मूला लिखना है आपने। आपको गिवन है दो एटम्स, ठीक है, सिल्वर की वैलेंसी होती है प्लस वन और सल्फर की वैलेंसी होती है माइनस टू। इसका मतलब ये है कि सिल्वर जो है वो हमेशा वन इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और सल्फर दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। सबसे पहला स्टेप आपने क्या किया, सिल्वर और सल्फर को लिख लिया आपने, उसके ऊपर उनकी वैलेंसी भी लिख ली। अब दूसरा स्टेप क्या होगा, ये प्लस और ये माइनस का साइन नजर आ रहा है आपको, ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। ठीक है, साइन आपने कभी नहीं लिखने, वो हमेशा कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब पीछे क्या बचा, वन और टू। अब ये आपस में हो जाएंगे इस तरह से क्रिस क्रॉस एक्सचेंज हो जाएंगे, मतलब जो सिल्वर के साथ वन लिखा था वो सल्फर के पास चला जाएगा, और जो सल्फर के ऊपर टू लिखा था वो आपने सिल्वर के साथ लिख देना है। तो आपने फॉर्मूला किस तरह से लिखना है, ए जी टू एस। एक्चुअली ये है ए जी टू एस वन, और वन लिखने की हमें ज़रूरत नहीं है, वन हम नहीं लिखते। ठीक है, अब आपको समझ आई कि ये दोनों किस तरह से एक्सचेंज हुए। एक और एग्जाम्पल पढ़ते हैं, आपको और अच्छी समझ आ जाएगी। फॉर्मूला फॉर द कंपाउंड कंपोज्ड ऑफ एल्यूमिनियम एंड ऑक्सीजन आयंस। एल्यूमिनियम की जो सिंबल है Al है, ऑक्सीजन हैज सिंबल O, वैलेंसी ऑफ एल्यूमिनियम इज प्लस 3, वैलेंसी ऑफ ऑक्सीजन इज माइनस 2। सो माइनस एंड प्लस साइंस विल बी कैंसिल आउट एंड यू विल राइट Al3O2। नेक्स्ट 2 विल बी ट्रांसफर्स टू एल्यूमिनियम एंड 3 विल बी ट्रांसफर टू ऑक्सीजन एंड योर फॉर्मूला विल बी Al2O3, दैट इज एल्यूमिनियम ऑक्साइड। सिमिलरली राइट द फॉर्मूला फॉर अ कंपाउंड write the formula for the compound composed of magnesium and chlorine ions, and magnesium chloride ka formula you have to write. So this is magnesium, Mg represents magnesium and Cl represents chlorine. The valency of magnesium is plus 2, valency of chlorine is minus 1. You have to write Mg and Cl with its valency, and 1 will be transferred to Mg, 2 will be transferred to chlorine. So the final formula will be MgCl2, that is of magnesium chloride. Okay. नेक्स्ट इज योर एक्टिविटी नंबर 6.4। आपने बनाने हैं कुछ केमिकल फार्मूलाज बनाने हैं आपने। फर्स्ट वन इज सोडियम क्लोराइड। सोडियम में
आपको सबसे पहले तो सिंबल पता होने चाहिए, उसके बाद आपको वैलेंसी पता होना चाहिए, तभी आप